रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला असूल करीम आज की महजब दुनिया में जितने भी मुल्क हैं उनका इंतज़ाम इस तरह चलता है कि एक क़ानून साज इदारा जो उस मुल्क के लिए क़ानून बनाता है एक अदलिया और एक इंतजामिया इंतज़ामियालिया उसके क़ानून के मुताबिक क़ानून नाफिज करती है फ़ैसले करती है और उस क़ानून के मुताबिक इंतज़ामिया उस मुल्क का इंतज़ाम चलाती है सिविल इंतज़ामिया है जिसमें साबीदारे आ जाते हैं पुलिस भी उसी के अंडर में होती है यही हमारे मुल्क पाकिस्तान का भी हाल है पाकिस्तान क़ानून सुप्रीम जो है वो हम कहते हैं कि अल्लाह का कानून सुप्रीम है और है भी बेशक अल्ला ऐसा ही जब मुल्क अल्लाह का है तो कानून और अमर भी अल्लाह तआला का हमारी अदलिया है जिसमें तमाम ज़्यादातर तादाद उन जजों की होती है जो मुसलमान जज होते हैं हमारी इंतज़ामिया का एक हिस्सा जो पुलिस है वो भी जो है बहुत ज़्यादा क्योंकि मेजॉरिटी मुस्लिम पापोलेशन है आबादी है तो हर महकमे में मुसलमान मुलक है तो मुसलमानों की तादाद ज़्यादा है इस वीडियो में हम अपने मुलक की अपनी अदालतों की अपने कानून साध इदारों की और अपने पुलिस की बात नहीं कर रहे इस वक्त मैं जिस मुल्क में रहता हूँ पिछले तकरीबन चालीस साल से उसकी बात कर रहा हूँ और मौजू मेरी अपनी जात है इस मुल्क में ईसाई आबादी का मुल्क है मेजॉरिटी ईसाइयों की है मगर इनका कहना ये है कि हमारी ईसाइत को हमारी इंजील को हमारे काम काज से कोई सरोकार नहीं है अगर किसी को इंजील पढ़नी है तो घर जाकर पढ़े या घर जा में पढ़े तो ना इनकी अदालतों में इंजील है ना इनके अल्लाह आपका भला करे सिविल इंतज़ामिया में इंजील है और ना इनके क़ानून साज इदारे में ही जीला है इनका कोई ताल्लुक नहीं है मगर मैं जो बात बताने चला हूँ अभी इसे ग़ौर से सुनिए आप हो सकता है इस वीडियो में पंद्रह बीस मिनट की हम यही बात कर सकें उसके बाद फिर इसको मुकाबिल में रख कर हम अपने मुल्क की बात करेंगे इन शाह तल मेरा अपना एक अब तो मैं रिटायर्ड हूँ अलहमदिल्ला एक छोटा सा कारोबार था अपना करता था तकरीबन ये सत्रह अठारह साल पहले की बात है कि एक लेटर मेरे पास आया नाम जहीर अहमद ख़ान कि तुमने यहाँ पर अमेरिका के एक बैंक का नाम लिखा हुआ था कि वहाँ से साढ़े सत्रह हज़ार डॉलर तुमने निकलवाए हैं तुम्हें लोन मिला था और तुमने वो वापस नहीं किया मैंने वो पेपर जो आया था फाड़ के फेंक दिया क्योंकि मैंने कभी कोई ऐसा लोन लिया नहीं था उनसे कुछ अरसा गुज़रा मेरे ख़्याल तीन चार पाँच महीने के बाद एक और लेटर आया उसमें लिखा था कि अब आपके पास जो है दो रकमें हो गई हैं एक साढ़े सत्रह हज़ार डॉलर है और एक आपने उसके बाद भी तेईस हज़ार डॉलर का और लोन लिया था वो वापस नहीं किया मैंने उस भी उस लेटर का भी यही हाल किया जो पहले लेटर का किया था मैंने कभी आज तक कोई कर्ज नहीं लिया था ना बैंक से कभी पैसे लिए थे ये अब जब ये दूसरा तेईस हज़ार वाला भी लेटर आया तो उसके बाद अब घर में फ़ोन भी आने लग गए फ़ोन उठा लेते थे हम जहीर अहमद है हाँ है भाई मैं बात कर रहा हूँ तो आप मैं फला जगह से बात कर रहा हूँ और आपकी तरफ इतने पैसे हैं हमारे न यहाँ एक बात बतलाता चलूँ कि बैंकों को अगर कोई आदमी लोन लेने के बाद पैसे ना दे कुछ अरसे बाद तो यहाँ पर एक और इदारा है जिसे कलेक्शन एजेंसीज़ कहते हैं ना बहुत हज़ारों की तादाद में ये लोग मौजूद हैं ये उन बैंकों से उस लोन को ख़रीद लेते हैं बैंक को कहते हैं कि भाई तुम्हें नहीं मिल रही तुम्हारी रकम तो डूब गई है तो अगर तुम्हारे सौ रुपये हैं तो हमें पचास में दे दो या साठ रुपये में दे दो कानूनी तौर पर उस लोन के ये मालिक बन जाते हैं और यही फिर आपसे डील करते हैं अब उन कलेक्शन एजेंसीज़ की फ़ोन भी आने लग गए मेरे पास मैं उन्हें उठाता फ़ोन उठा कर बता देता कि भाई मैं वो नहीं हूँ मगर कौन एतबार करेगा फ़ोन उनके आते रहे सुनते रहे हम भी ना। अब उसके बाद एक और रकम जो आई सबसे बड़ी थी वो तकरीबन पिछहत्तर हज़ार डॉलर की थी वही जहीर अहमद खान और उसी ने ये तीसरा लोन भी वहाँ से लिया मगर एक अजीब बात ये थी जो मेरी समझ में नहीं आई कि वो बैंक किस तरह उसको वो लोन दे रहा था जबकि एक एक अदायगी उसने नहीं की बहरहाल उसे मिलता गया और वो अल्लाह का वली खाता गया उसे ना एक दफ़ा जो मैं फ़ोन पर बात कर रहा था तो दूसरी तरफ कोई लड़की थी ना उसने कहा कि मैं जान मैंने उसे बताया कि मैंने उसे बताया लेडी मैं वो आदमी नहीं हूँ अगर हूँ तो मैं मेरा एड्रेस आपके पास है जहां से मैं बात कर रहा हूँ फ़ोन नंबर आपके पास है आप कभी भी आ जाए यहाँ पर आप खाली फ़ोन ही पे क्यों बात करती हैं ना अगर मेरा मुल्क पाकिस्तान होता तो अब तक सम्मान लेकर मेरा हाल क्या होता वो आपको मालूम है बहरहाल वो कभी दरवाजे पर कोई भी नहीं आया बहरहाल वो उस दिन कहने लगी कि इस बात का मुझे यकीन है कि वो आप वो शख्स नहीं हो सकते क्योंकि जिस जहीर अहमद खान की हम तलाश में हैं वो तकरीबन उनतीस तीस साल का जवान है और आपकी आवाज़ से मुझे लग रहा है कि हम गलत आदमी से कांटेक्ट कर रहे हैं बहरहाल उसकी उसके बाद कभी कोई कॉल नहीं आई मेरा अब पहले तो वही लेटर आ रहे थे अब एक अदालत का सम्मान आ गया मेरे पास ना सम्मन था वो कि आपको अदालत में हाज़िर होना है मैं और एक यहाँ पर बहुत अच्छे हमारे मस्जिद के इमाम भी हैं बड़े है, बहुत अच्छे दीन और दुनिया का इलम है मैं और वो एक वकील के पास गए वकील ने केस सुना और कहा कि मैं ढाई सौ डॉलर पर आवर के हिसाब से पैसे लूँगा मैंने <laughs> कहा भाई ढाई सौ आप तो एक घंटे के लोगे मुझे तो हफ्ते में भी ढाई सौ डॉलर नहीं मिलते कहने लगा देख लो भाई मैंने उसे बताया कि असल बात यह है कि मैं वो आदमी नहीं हूँ हंसकर कहने लगा कि अगर आप वो आदमी होते भी तब भी यही कहते कि आप वो आदमी नहीं है ना मैंने कहा ठीक है फिर मैं कोर्ट में जाकर अपना केस खुद लड़ता हूँ उसने बोला ठीक है खुद लड़ो सबन की तारीख पर मैं कोर्ट में गया सबन की तारीख से पहले एक हफ्ते पहले मैं कोर्ट गया मैंने अपनी आईडी दी उन्हें मैंने बताया ये केस मेरे खिलाफ़ है और मैं अपना केस खुद लड़ूंगा जी उन्होंने तो कहा ठीक है ये तारीख आ जाइए उस तारीख सुबह जो टाइम था मैं वहाँ पहुँच गया बहुत देर तक इंतज़ार करता रहा जिस टाइम पर मेरी सुनवाई थी उस टाइम तक किसी ने मुझे कॉल नहीं किया मैं जो वहाँ पर क्लर्क लेडी बैठी थी उसके पास गया वो अपना डॉक्यूमेंट दिखाया कि आज मुझे कोर्ट में आना था उसने कहा कि वो पार्टी आई नहीं ना तो तुम्हारा ये केस जो है वो डिसमिस हो गया मैं है शुक्र है अल्लाह का मैं वो लेटर लेके आ गया वहाँ पर उसके बाद एक मेरे ख़्याल महीने दो महीने बाद एक और बड़ी कोर्ट का जो है वो सम्मान आया फिर मेरे पास मैं फिर उस अदालत में चला गया वही हुआ वो पार्टी भी नहीं आई अब केस उन्होंने ख़त्म हो गया मेरे खिलाफ और मुझे सुकून मिल गया कुछ ना मगर ये लेटर और फोन अब भी आ रहे थे अब मैं ये लेटर लेकर जहाँ मैं रहता था वहाँ का जो पुलिस डिपार्टमेंट था हमारे टाउन का अंदाज़ा लगाइए पुलिस डिपार्टमेंट में जा रहा हूँ वो आदमी जिसके ऊपर पौने दो लाख डॉलर बैंकों से निकलवाए हुए हैं जहीर अहमद खान नाम है पता लिखा हुआ है उनका और मैं यहाँ के पुलिस ऑफिस पुलिस का जो थाना था आप हम तो अपना थाना ही कहते हैं वहाँ पर यहाँ पुलिस स्टेशन कहलाता है वहाँ पुलिस स्टेशन चला गया थोड़ी देर को तस्वर कीजिए कि मैं अमेरिका के पुलिस स्टेशन में नहीं हूँ पाकिस्तान के पुलिस स्टेशन में गया हूँ वो आदमी जिस पर बैंक के पौने दो लाख डॉलर हैं क्या असर होता मेरा एस एच ओ साहब जमादार सिपाहियों की लॉटरी खुल गई होगी अच्छी धुर हाथ आई आज ना मैं गया विंडो पर मैंने बताया कि ऐसा मामला है मेरे साथ मुझे जो है हेल्प चाहिए मुझे मैं अपना केस सुनाता हूँ किसी को ठहरो बैठो थोड़ी देर में जब फारग होंगे बुलाएंगे तो थोड़ी देर बाद वो मुझे अंदर ले गया मेरे का मुझे अपनी आईडी दो मैंने अपना ड्राइवर लाइसेंस लिया मेरे से तफसील से पूछा मैंने पूरा केस ये तफसील से बताया उन्हें कि ऐसे ऐसे ये पहले सत्रह हज़ार डॉलर का आया फिर तेईस हज़ार डॉलर का आया उसके बाद गालिबन सैंतीस हज़ार डॉलर का आया उसके बाद आखिरी जो आया है ये पिछहत्तर हज़ार डॉलर का आया है मेरे ऊपर ना कि तुम तुम ना दहंदा हो उसने बताया कि तुमने ये कार्ड पे पैसे लिए बैंक से लिए बैंक से निकलवाए मैंने कहा भाई ना मैंने ये कार्ड से लिए ना मैंने कार्ड इस्तेमाल किया ना मैंने किसी बैंक से लिए ये इन पैसों में मैं हूँ ही नहीं सिर्फ मेरा नाम है तो कहने लगा कि अच्छा है, बैठो और उसने अपना कंप्यूटर खोला कंप्यूटर खोल के मेरा सोशल सिक्योरिटी कार्ड जो यहाँ की आइडेंटिटी होती है पाकिस्तान के नेशनल आईडी कार्ड की तरह होली मेरी तमाम जो है जैसे ही उसने डाली होंगी ये आप, आपको शायद मालूम हो नहीं हो तो मैं बता दूं कि ये नंबर जब आप डालेंगे कहीं भी आपकी तमाम हिस्ट्री आ जाएगी यहाँ पर ना चालीस साल में मैंने क्या किया है कहाँ नहीं किया है कहाँ रहता हूँ किससे पैसे मांगे घर का किराया भी दे रहा हूँ नहीं दे रहा हूँ किसी से लोन लिया था वापस किया नहीं किया जो कुछ भी आपने किया है वो आ जाता है उस तो उसने मेरा सोशल सिक्योरिटी लेके डाला और मेरे से चंद सवाल किए क्या करते हो कहाँ रहते हो ये दफ़ सवाल दोबारा किए कि कब पैसे तुमने निकलवाए मैंने कहा इनमें से मेरा एक पैसा भी मैंने इस बैंक से ना लिया कभी ना कभी मैंने कोई अप्लाई किया इस लोन के लिए ना मेरा यहाँ पर अकाउंट उसने कहा कि सही है हमें एतबार है तुम्हारी बात पर तमाम चेक करने के बाद उसने कंप्यूटर खोला उस पर एक पुलिस रिपोर्ट बनाई कि तुम्हारी आईडी चोरी हुई है ना मगर शुक्र है अल्लाह का कि तुम्हारा सोशल सिक्योरिटी चोरी नहीं हुआ वरना ये केस बहुत ख़तरनाक हो जाता तुम्हारे ऊपर तुम्हारा सिर्फ नाम चोरी हुआ है उसके बाद उसने मुझे वो लेटर बना कर दिया लेटर में लेकर घर आ गया उसके बाद जब भी उस एजेंसी का फ़ोन आया किसी का भी मेरे पास मैं वो जो पुलिस ने मुझे लेटर दिया था उसकी एक फ़ोटो स्टेट कापी बना था और उसमें अपने लिफाफे में रख कर उस एड्रेस में भेज देता था चंद महीने या तकरीबन साल लगा इसमें तमाम जो मेरे पास लेटर आते थे या फ़ोन आने थे आने बंद हो गए और इस बात को तकरीबन इस केस को ख़त्म हुए भी अगर मैं झूठ नहीं बोल रहा हूँ तो तकरीबन पंद्रह से अठारह साल हो गए होंगे ये मैं उस मुल्क की बात कर रहा हूँ जहाँ पर अदालत वो भी गैर मुस्लिम है और पुलिस का महकमा भी गैर मुस्लिम है उस अदालत में जब मैं गया तो उन्होंने मेरे से ये नहीं कहा कि भाई वकील लेकर आओ अकेले आप कौन से कानूनदान हो जो वकील लड़ोगे पौने दो लाख डॉलर का गबन है चोरी है क्या है आपकी आप अपना वकील करो उस क्लर्क ने कोई बात नहीं की उसने कहा तुम खुद केस लड़ते हो फलानी तारीख को आ जाना मैं चला गया दोनों केस डिसमस हो गए यही हाल पुलिस का था ये पौने दो लाख डॉलर का केस अगर किसी मुल्क में होता ख़ास तौर तो पर मेरे मुल्क में तो मेरी क्या हालत होती है अंदाज़ा लगाया ना। पहली बात तो यह कि अंदर दाखिल होने के बाद मैं थाने से निकल ही नहीं सकता था मगर जहाँ पर दीन नहीं है इनका इनकी अदालतों में इनके थानों में मगर वहाँ पर इनका कानून मौजूद है और क़ानून इस तरह मौजूद है कि हर शख्स इनकी नज़र में एक है उन्हें दो लाख डॉलर किसी के खिलाफ अगर कोई अदालत में आया है और कोई उस पर जुर्म साबित नहीं होता कोई नहीं कहेगा आपको ना पुलिस वालों ने थाने ने जो सार्जेंट था उसने एक लफ्ज़ नहीं पूछा ये नहीं पूछा यार सच सच बताओ तीन पुलिस वाले और नहीं आ गए एस एच ओ के कमरे में नहीं ले गए यहाँ जो शेरफ होता था वहाँ नहीं ले कर गए एक आम सी जगह पर बैठ कर जो उनका ऑफिस था उन्होंने मेरा बयान लिया और मुझे कहा कि जाओ अपने घर का अंदाज़ा लगाइए ये, ये वो मुल्क है जहाँ पर कानून की हुक्मरानी है जब कानून की हुक्मरानी है तो कानून की नज़र में हर आदमी यह नहीं है कि वो ही हो यह नहीं है कि वो ईसाई हो कोई भी हो साफ उसे पता था मेरा नाम अहमद है मेरा नाम खान है इस जैसे ये टोपी अब भी मैंने पहनी हुई है इसकी बजाय कोफ़ी वो सफ़ेद रंग की जो नमाज़ पढ़ते हुए पहनते हैं उस वक्त वो होती थी मेरे सर पर वो मैंने पहनी हुई थी इनके दिल में ऐसा तसुब नहीं आया कि मुसलमान आया है आज इसके साथ वो हशर करें कि याद करेगा कोई ऐसी बात नहीं हुई यार सोचिए ज़रा अगली जो इन वीडियो है उस पर अब हम बात करेंगे उस वतन की उस वतन की जहाँ पर रहने वाले जो हमारी इंतज़ामिया है जो हमारी अदलिया है जहाँ हमारी अदलिया की बड़ी अदालत पर कुरान के लफ्ज़ लिखे हुए हैं फाकुम बनासिल जब लोगों के दरमियान फ़ैसला करो तो अदल के साथ करो कौन सी अदालत उस अदालत का नाम सुप्रीम कोर्ट है व माल बलाग व आखिर उ दावाना अनिल